दोस्तों ये है वो अमेजिंग रेसिपी जिसको खा के मैंने 15 दिन में 4 से 5 किलो वेट कम किया है। अगर आप जानना चाहते हैं कि ये क्या चीज़ है तो कमेंट कीजिए, मैं आपको डेफिनेटली इसकी रेसिपी शेयर करूँगा। ये एक रिप्लेसमेंट हो सकता है आपकी रेगुलर डाइट का, खाने में बहुत ही टेस्टी और वेट लूज़ करने में बहुत ही इफेक्टिव। ये एक टाइप की खिचड़ी है, बट ये खिचड़ी एक ट्विस्ट के साथ जो कि वेट लूज़ करने में बहुत ही कारगर है। कमेंट अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए।